हाय दोस्तों, आज हम पढ़ेंगे नेक्स्ट वॉवल यू। यू के दो साउंड होते हैं। पहला साउंड होता है अ, जैसे यू से अम्ब्रेला, यू से अप। अब दूसरा साउंड सुनते हैं। यू का दूसरा साउंड होता है यू, जैसे यू यूनिकॉर्न, यू यूनिवर्स। चलो दोनों साउंड एक साथ सुनते हैं। अ जैसे अम्ब्रेला, यू जैसे यूनिकॉर्न। बहुत अच्छा। आज हमने सीखा लेटर यू के दोनों साउंड्स अ और यू। आज हमारा वॉवल का रिवीजन खत्म हुआ। कल से कॉन्सोनेंट्स के साउंड्स देखेंगे। तब तक के लिए कीप अपस्किलिंग, कीप ग्रोइंग। बाय बाय।